हेलो अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक हो गए, अच्छे से हो गए आप सबका भाई से के एक्सप्रेस। और भाई से मुलाकात हो गया, बहुत अच्छा। क्या नाम है? भाई का नाम है अमन खान। तो भाई से मिल के बहुत अच्छा लगा। अभी हमारा सफ़र जा रहा है सिलचर, तो रास्ते में ही मुलाकात हो गया अचानक से। भाई ने हमारा गाड़ी दिखाया, ये देखो। तो आप भाई को जितना हो सके लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब फॉलो कर दो, अच्छे वीडियो भी डालते हैं, सपोर्ट कर दो।